तो गाइस इस वक्त मैं हूँ श्रीनगर से थोड़ा सा आगे निकलने के बाद भाई ये खूबसूरत डैम पड़ता है। आप मेरे पीछे देख रहे होगे इतनी बढ़िया लोकेशन है। आज थोड़ा मौसम भी थोड़ा सा नम है, थोड़ा सा गर्म भी है, लेकिन भाई ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा गर्मी है, बहुत अच्छा मौसम है। और आज देख सकते हैं मैं आप पहुँचा हूँ श्रीनगर और मैं आगे जा रहा हूँ अभी चोपटा टंगनाथ। उसके बीच में जो जो मेरे को मिलेगा मैं आपको दिखाता जाऊँगा। देख सकते हैं फिलहाल आप कितनी खूबसूरत लोकेशन है।